नमस्कार दोस्तों, एम के इलेक्ट्रिकल में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, ये टेलीकॉन होम थिएटर हमारे यहाँ रिपेयर के लिए आया है। आप देख सकते हैं दोस्तों, ये टेलीकॉन का होम थिएटर है। इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसकी आवाज़ ख़राब है, जो ऑडियो है वो ख़राब है। आपको दिखा रहा हूँ मैं, ये देखो। आप देख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, आपने देखा भी इसकी ऑडियो ख़राब है। देखो, मैं दोबारा से दिखा रहा हूँ दोस्तों। अब हमें ये पहचान करनी है कि इसमें ख़राब क्या है। तो दोस्तों, सबसे पहले मैंने भी चेक करा, तो इसमें जो बेस आईसी है दोस्तों, सबसे पहले तो वो ख़राब है। उसको हम निकालते हैं दोस्तों। बेस आईसी निकालने के बाद दोस्तों दूसरी डालेंगे। दूसरी डालने के बाद पता चलेगा हमें प्रॉपरली कि आईसी ही ख़राब थी या कुछ और था। दोस्तों, 99% फॉल्ट आईसी का ही होता है इस तरीके का। ये देखो, मैंने आईसी को निकाला है दोस्तों। इसमें दोस्तों जो आईसी लगती है दोस्तों 2030 लगती है, TDA 2030। तो दोस्तों 2030 आईसी अगर हमारे पास है तो हम नहीं लगाते हैं। ये देखो, आप देख सकते हैं, ये 2030 आईसी निकली है इसमें। दोस्तों ये देखो, नई देखो मैं आईसी डाल रहा हूँ इसमें। ये TDA 2030 ही है। तो दोस्तों इसको डालेंगे। इसको डालने के बाद देखेंगे दोस्तों हमारी आवाज़ में कोई फ़र्क आया नहीं आया, हमारी ऑडियो ठीक हुई या नहीं हुई दोस्तों। ये देखो, मैं इसमें लगाता हूँ दोस्तों। इसको सोल्ड करते हैं। अब लगाने के बाद दोस्तों सोल्ड करेंगे। सोल्ड करने के बाद दोस्तों इसकी ऑडियो चेक करेंगे कि हमारी जो ऑडियो थी ख़राब थी, हमारी जो आवाज़ थी वो ठीक हुई या नहीं हुई। तो ये देखो दोस्तों, मैं इसको सोल्ड करता हूँ दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें दोस्तों, और बेल आइकन भी दबाएं, जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो आपको दोस्तों मिलती रहे दोस्तों। ये देखो, इस तरीके से सोल्ड करते हैं दोस्तों, कोई भी लूजिंग ना रहे। और दोस्तों इसको आयरन को ज़्यादा देर नहीं रखते हैं आईसी की टांग पर, क्योंकि डालते में भी ये ख़राब हो सकती हैं दोस्तों आईसी। दोस्तों सुंदरता से काम करना है आपको, इस तरीके से कोई तार ना आपस में भिड़ा हो। देखो, अब देखते हैं। देखो, मैंने लगाया तार। आप देख सकते हैं दोस्तों। देखो, मैं ये तो बेस वाली आवाज़ थी दोस्तों। अब मैं इसकी देखो, ये डब्बे होते हैं, साइड स्पीकर बोलते हैं इन्हें, होम थिएटर के साइड स्पीकर। देखो, इसमें लगा के दिखाता हूँ आपको। इसमें लगा के ये पता लग जाएगा हमारी और भी आईसी ख़राब तो नहीं है। ये देखो, Bluetooth mode, FM mode, AUX mode, Bluetooth mode, तो दोस्तों आपने भी देखा FM mode। कि आईसी का फॉल्ट कैसे पहचानते हैं दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर। वीडियो पूरा देखने बहुत बहुत धन्यवाद।